तो इतनी तेज खर्राटे लेकर सो रहे हैं, अब मैं क्या करूं यार? लगता है पापा को सबक सिखाना ही पड़ेगा। लव यू पापा। पापा मैं भी आपके साथ सोऊंगी। पापा को चाटा मार के पापा को उल्लू बना दिया और उसके साथ सो गई। गुड़िया तो चुपचाप खड़े रहना, पापा सो रहे हैं। मैं पापा का मोबाइल निकालता हूँ। यार गुड़िया, पापा तो इतनी तेज पकड़े हैं कि छोड़ ही नहीं रहे हैं। देखो पापा मोबाइल कैसे छोड़ते हैं। पापा पापा आप सो जाओ, मैं मक्खी को हका रही थी। वाह गुड़िया, तूने तो बहुत अच्छा ही दिमाग लगाया है। चल हमारा काम हो गया, अब हम चलते हैं यहाँ से।